बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आई एम समरा सिद्दीकी एंड वेलकम टू लेक्चर 18 ऑफ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग व्हिच इज बेस्ड ऑन ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड टेस्टिंग। सो बिफोर मूविंग फर्दर, लेट्स हैव अ स्लाइट रिकैप ऑफ द प्रीवियस लेक्चर। इन द प्रीवियस लेक्चर वी डिस्कस्ड अबाउट द डिजाइन पैटर्न्स, लाइक वी डिस्कस्ड MVC डिजाइन पैटर्न। We discussed MVC design pattern, which is based on separation of concerns, like model has its own job, which is basically database management or database storage. Similarly, view has another responsibility to display data, and controller has to manage these two, like model and view, and the collaboration between these models and views, and to update views something changes, okay, or whenever some change occurs. Similarly, we discussed about facet design patterns, and in facet design pattern we discussed that facet is for that case in which you have to hide complexity of a system from the users or from the clients. If you want to hide complexity of a system from the clients, then you can use facet design pattern, in which you can implement this pattern by making a separate class, or you can say we are going to provide an interface to the clients from which the clients will interact regardless of the details of the system, which is too much complex for them. Okay, so in today's lecture we will start inshallah testing, quality assurance testing object oriented code. As this course is object oriented and based on object oriented programming, so we will be discussing object oriented testing, in which we will be testing different classes, class tests, integration tests, system tests, and validation tests. So Bismillahirrahmanirrahim, starting with the class testing or unit testing. Smallest testable unit is the encapsulated class. So class, in which we can say class testing or unit testing, we can what we can test at minimum in unit testing or class testing, the smallest unit to be tested is the class which is to be tested. Test each operation as part of a class. So we have to test each and every operation of a class, like we have to test a class, and then we have to, how we have to test it, we will be testing its each and every operation to test the class on the whole. Okay, now what is the approach? Test each method and constructor within a class. So constructor to aapko pata hai automatically test ho jayega. Hum us constructor mein koi ek print statement even de de, hume pata hai jaise hi class call hogi constructor as it is call ho jayega, aur uske method ko hum as overall test kar lenge. Then test the state behavior or attributes of the class between methods. ठीक है, इसके बाद हमारा क्या काम होगा कि हमने जो attributes हैं class के वो भी हम कहते हैं ना methods और attributes में अगर कोई चीज आपने assign की है किसी attribute को, so you can check कि वो proper assign हुई है या नहीं हुई. Means आपने कोई declaration करनी है या किसी attribute को कोई value देनी है, कुछ string let's say assign करना है, so you have to check, you can check whether it's assigned or not. So how is class testing different from conventional testing? फर्क क्या है? कन्वेंशनल टेस्टिंग में हमें इनपुट आउटपुट पे फोकस करना होता है, ठीक है, लेकिन क्लास टेस्टिंग में हमें स्मॉलेस्ट यूनिट एक क्लास को, यानी हर क्लास को हमने इंश्योर करना होता है कि सारी क्लासेस एक दफा टेस्ट हुई हैं, रिगार्डलेस कि उनके मेथड्स कितने टेस्ट हुए हैं. लेट्स से एक क्लास के अंदर 5 मेथड्स हैं, आपने 5 के 5 टेस्ट किए हैं, दिस इज नॉट योर कंसर्न. आपने सिर्फ ये चीज टेस्ट करनी है कि एक क्लास को आपने ओवरऑल टेस्ट किया है. सो कन्वेंशनल टेस्टिंग फोकसेस ऑन इनपुट प्रोसेस आउटपुट, वेयर इज class testing focuses on each method, then designing sequences of methods to exercise states of a class. ठीक है, class testing में आपका focus इस चीज पे है कि एक class का हर method आपका call होना चाहिए, और उसके बाद आप class के भी sequences पे, like आप कहते हैं method 1, method 2 इस test case में call हो गया, ठीक है, इस test case में method 2 and method 3 call हो गया. So we have to test each and every test sequence. ठीक है,
not each and every test sequence, we will be designing different test sequences, we will be trying different test sequences so that we can complete them. But white box testing can still be applied. White box testing is why we apply it, because we know that white box testing is also concerned with the code or classes, and the class unit testing is also concerned with the code. So we can say that white box testing we can class unit testing mein apply kar sakte. Now, to design different test cases for the class testing or unit testing, identify each test case uniquely. Means associate test case explicitly with the class or method to be tested. So, sabse pehle humne kya karna hai ki har test case ke liye ek ID jaise hum kehte hain assign karte hain to test to uniquely identify that class. Let's say main kehti hu ki मैंने उस क्लास को जो भी मैंने टेस्ट केस बनाया उसको मैंने एक आईडी असाइन करनी है एंड लेट्स से कि आई विल असाइन इट एज TC1 और TC2 टेस्ट केस 1 और टेस्ट केस 2 ठीक है ये मेरी आईडी असाइन कर दी इसको टेस्ट केस 1 और यू कैन से टेस्ट केस 2 जो भी आपने उसको आईडी असाइन करनी है ठीक है सो पहले आपने क्या करना है हर टेस्ट केस को यूनिकली आइडेंटिफाई करना है and associate test case explicitly with the class and method to be tested ठीक है यानी आपने हर एक को बता दिया कि ये method को test करने के लिए मैंने test case 1 बनाया है फिर मैंने class को test करने के लिए उसकी test case 2 बनाया है basically test हम class ही को करेंगे class का ही कोई method होगा या class का ही कोई attribute होगा so state the purpose of the test ठीक है आपने बताना है कि क्या आपने कोई असाइन हो रही है कोई वैल्यू वो आपने चेक करना है कि आपने मेथड कॉल को चेक करना है बेसिकली आपका जो पर्पस है सिनेरियो है इस टेस्ट का वो भी आपने डिफाइन करना है ठीक है सो टेस्ट केस बनाने के लिए पहले हमें एक आईडी उसको असाइन करनी है साथ में हमने ये बताना है कि ये टेस्ट हम क्यों कर रहे हैं क्या इसके लिए कोई मेथड टेस्ट होगा क्या इस टेस्ट केस से कोई एट्रीब्यूट टेस्ट होगा सो व्हाट इज बेसिकली द पर्पस अब हम देखते हैं कि उस टेस्ट केस के जो कॉन्टेंट्स होंगे वो क्या होंगे ईच टेस्ट केस शुड कंटेन First of all, a list of messages and operations that will be exercised as a consequence of the test. ठीक है? आपके पास कुछ messages आने चाहिए और कुछ operations आने चाहिए. For example, मैं कहती हूँ कि एक test case के result में display आना चाहिए था successfully registered. ठीक है? So आपको बताना है कि क्या वो message आया या नहीं आया. So कुछ messages हैं और operations. इसी तरह से A list of exceptions that may occur as the object. इसी तरह ये भी हो सकता है कि sometimes कोई input देते हैं तो exception throw हो जाती है. तो अगर इस तरह की कोई exception throw हो रही है तो वो भी आपने इस test case का part बनाना है. A list of external conditions for setup, that is changes in the environment external to the software that must exist in order to properly conduct the test. ठीक है इसके अलावा अगर कोई external condition आपको चाहिए कोई ऐसी एक्सटर्नल कंडीशन चाहिए जिसके बेस पे हम टेस्टिंग अप्लाई कर सकेंगे या टेस्ट अप्लाई कर सकेंगे फॉर एग्जांपल वी कैन से प्रोवाइडेड द यूजर मस्ट बी लॉग इन ठीक है और द यूजर मस्ट बी रजिस्टर्ड विद द सिस्टम अगर आपने कोई ऑर्डर करना है तो आपकी कंडीशन ये होगी ना कि उसको पहले रजिस्टर होना चाहिए सिस्टम से तो अगर इस तरह की कोई कंडीशन है जो एक्सटर्नल एनवायरमेंट है तो वो भी हम यहाँ पर मैंशन करेंगे Supplementary information that will aid in understanding or implementing the test. ठीक है इसके अलावा अगर कोई supplementary information यानी extra information है जो हमें implement कराएगी test case को साथ में information extra required है तो वो भी यानी कि non-functional requirements हैं कुछ इस तरह की तो वो भी हम mention कर सकते हैं. Automated unit testing tools facilitate these requirements. ठीक है again कुछ ऐसे tools हैं testing tools available होते हैं जो हम डायरेक्टली हम इन सारी चीज़ों को जिससे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं जिसमें एक टेम्पलेट भी होता है और डायरेक्टली हम उस टेम्पलेट पे इन यूज केसेस या टेस्ट केसेस को इम्प्लीमेंट कर रहे होते हैं अब जो क्लास टेस्टिंग के कुछ चैलेंजेस हैं जो हमें फेस करने पड़ते हैं फॉर एग्जांपल इनकैप्सुलेशन ठीक है अभी हमने बात की थी कि हम एक क्लास के साथ साथ उसकी जो सब क्लासेज हैं उनके अंदर जितने मेथड्स हैं इसी तरह से क्लासेस के डिफरेंट मेथड्स हैं उनको भी हमने सबको टेस्ट करना होता है सो इनकैप्सुलेशन में डिफिकल्ट टू ऑब्टेन अ स्नैपशॉट ऑफ अ क्लास विदाउट बिल्डिंग एक्स्ट्रा मेथड विच डिस्प्ले द क्लास स्टेट ठीक है सो इनकैप्सुलेशन यानी हमने अपने क्लासेस के अंदर डेटा को लिख रहे होते हैं टू प्रोटेक्ट देम फ्रॉम आउटसाइड वर्ल्ड सो अगर हम एक क्लास की अगर हम कोई एक्स्ट्रा डिफिकल्ट टू ऑब्टेन अ स्नैपशॉट ऑफ अ क्लास विदाउट बिल्डिंग एक्स्ट्रा मेथड विच डिस्प्ले द क्लास स्टेट ठीक है अब अगर जब भी हम एक एक्स्ट्रा मेथड यानी कि टेस्ट केस को अगर हम बनाने के लिए इस मेथड को
बनाए जैसे हम उस मेथड को टेस्ट करें जो हमने क्लास के अंदर लिखा है, तो हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि हम एक क्लास की ओवरऑल लुक किस तरह से लें विदाउट दैट मेथड. ठीक है, इसी तरह से इनहेरिटेंस एंड पॉलीमॉर्फिज्म, ईच न्यू कॉन्टेक्स्ट ऑफ यूज लाइक सब क्लास रिक्वायर्स रीटेस्टिंग अगेन. समटाइम्स ऐसा होता है इनहेरिटेंस का मतलब जैसे हमने बात की थी कि क्लासेज एंड सब क्लासेज, एंड पॉलीमॉर्फिज्म मीन्स कि एक मेथड है उसका डिफरेंट सब क्लासेस में डिफरेंट डेफिनेशन है. ठीक है, एक मेथड जनरल सा मेथड है जो हमने अपने सुपर क्लास में लिखा होता है और जो डिफरेंट सब क्लासेस होती हैं उसमें उसकी अलग अलग इम्प्लीमेंटेशन होती है. सो हर न्यू कॉन्टेक्स्ट ऑफ यूज है, यानी हर सब क्लास के अंदर उसकी री इम्प्लीमेंटेशन है. तो जब हम ईच न्यू कॉन्टेक्स्ट ऑफ यूज यानी हर सब क्लास के अंदर हमें उस मेथड को दोबारा टेस्ट करना होगा बिकॉज द मेथड मे बी इम्प्लीमेंटेड डिफरेंटली. जैसे हमने लास्ट लेक्चर में एक ड्रॉ की एग्जांपल ली थी डिजाइन पैटर्न में, विच इज फैसेट डिजाइन पैटर्न, और हमने कहा था रेक्टेंगल भी ड्रॉ कर सकते हैं, स्केयर भी ड्रॉ कर सकते हैं और सर्कल भी ड्रॉ कर सकते हैं. सो इसका मतलब है ड्रॉ के मेथड को हमें तीन दफा टेस्ट करना होगा. एक दफा हमें उसको रेक्टेंगल ड्रॉ करने के लिए टेस्ट करना होगा, सेकेंड टाइम हमें उसको स्केयर ड्रॉ करने के लिए टेस्ट करना होगा, और थर्ड टाइम हमें उसके लिए सर्कल ड्रॉ करने के लिए टेस्ट करना होगा. इसका मतलब है एक मेथड को बार बार रीटेस्टिंग की जरूरत पड़ सकती है इफ इट हैज डिफरेंट सब क्लासेस एज वेल. सो अदर अनऑल्टर्ड मेथड विद इन द सब क्लास मे यूज द रीडिफाइंड मेथड इन नीड टू बी टेस्टेड. ठीक है, अब जो बाकी मेथड्स हैं सब क्लास के अंदर उनको भी हमें अलग से टेस्ट करना पड़ेगा, लेकिन जिनकी अलग अलग इम्प्लीमेंटेशन है उनको हमें बार बार टेस्टिंग करनी पड़ेगी. व्हाइट बॉक्स टेस्ट, बेसिस पाथ कंडीशन कैन ऑल अप्लाई टू इंडिविजुअल मेथड्स बट डोंट टेस्ट इंटरेक्शंस बिटवीन द मेथड्स. ठीक है, सो बेसिस पाथ टेस्टिंग जो हम करते हैं, कंडीशन टेस्टिंग करते हैं. अब बेसिस पाथ टेस्टिंग में हम क्या करते हैं, लेट्स डिस्कस इट. जो बेसिस पाथ टेस्टिंग होती है उसमें हमारा ये काम होता है कि हमने जितने भी इंडिपेंडेंट पाथ्स होते हैं हमने सबको टेस्ट करना होता है. ठीक है, यू हैव टू टेस्ट ईच इंडिपेंडेंट पाथ्स. ठीक है, उसको हम बेसिस पाथ टेस्टिंग कहते हैं. फॉर एग्जांपल मैं कहती हूँ मेरा एक कोड है और वो कोड कुछ इस तरह से है कि, और वो कोड इस तरह से है इफ ए इज इक्वल इज इक्वल टू जीरो, एक मिनट इसको हम इस तरह से लिखते हैं कि हमारा कोड इसमें विजिबल हो जाए. ठीक है, लेट्स से मैं यहाँ लिखती हूँ इफ, फॉन्ट में थोड़ा सा छोटा करना चाह रही हूँ ताकि हमारा ये कॉन्टेक्स्ट में आ जाए. इफ ए इज इक्वल्स टू जीरो, ठीक है, और प्रिंट ए इज ग्रेटर और एल्स, या यूं लिख लें एल्स इफ ए इज ग्रेटर देन ए इज इक्वल्स टू फाइव, प्रिंट ए इज इक्वल टू फाइव. So if we have written these statements and we assign them a number, for example, मैं इसको line number 1 का नाम दे देती हूँ. ठीक है, the next one is the line number 2. So let's say हम इसको line number 3 हो जाएगी. ठीक है, और next one is the line number 4. So अब इसके रिजल्ट पे मैं कहती हूँ कि बेसिस पाथ टेस्टिंग की हम बात कर रहे थे, तो जितने इंडिपेंडेंट पाथ्स हैं हमने उनको टेस्ट करना होता है. फॉर एग्जांपल एक में टेस्ट केस ऐसा लिखूंगी जिसके रिजल्ट में लाइन नंबर 1 एग्जीक्यूट हो, और लेट्स से मैं ए की वैल्यू कर दूंगी 0. ठीक है, तो उस केस में क्या होगा, लाइन नंबर 1 एंड 2 एग्जीक्यूट होंगी. इसी तरह मैं दूसरा पाथ इस तरह दे देती हूँ कि मैं लाइन नंबर में एक टेस्ट केस लिखूँ जिसमें मैं ए की वैल्यू 5 लिख दूँ, तो उससे क्या होगा, लाइन नंबर 3 एंड 4 एग्जीक्यूट होंगी. सो जितने भी हमारे इंडिपेंडेंट पॉसिबल पाथ्स हैं उनको हम एग्जीक्यूट कराते हैं टू टेस्ट देम, दिस इज कॉल्ड बेसिस पाथ टेस्टिंग. ठीक है,
अब कंडीशन टेस्टिंग का क्या मतलब है? कंडीशन टेस्टिंग का मतलब ये है कि लेट से मैं यहाँ पर लिखती हूँ इफ ए इज इक्वल्स टू जीरो और बी इज इक्वल्स टू सिक्स, ठीक है। अब जो मैं टेस्ट केस लिखूंगी फॉर कंडीशन टेस्टिंग, इसका मतलब ये होगा कि पहला टेस्ट केस में लिखूं जिसमें मैं ए इज इक्वल टू जीरो को चेक करूं ये ट्रू है या नहीं, ठीक है। फिर नेक्स्ट टेस्ट केस में वो लिखूं जिसमें बी इज इक्वल टू सिक्स को चेक करूं कि ये ट्रू है या नहीं। सो बेसिकली हमने सारी कंडीशन रिगार्डलेस ऑफ ब्रांच, ब्रांच के अंदर जितनी पॉसिबल कंडीशन है हमने सबको टेस्ट करना होता है कि वो ट्रू है या फॉल्स है। दिस इज बेसिकली कंडीशनल टेस्टिंग, ठीक है। तो इन सब में कोड इन्वॉल्व हो रहा है, सो दैट्स वाई दे फॉल अंडर व्हाइट बॉक्स टेस्टिंग। कैन अप्लाई टू ऑल इंडिविजुअल मेथड्स बट डोंट टेस्ट इंटरेक्शन बिटवीन मैथड्स, ठीक है। इसमें हम मैथड की आपस में इंटरेक्शन को चेक नहीं करते, इसमें हम ओवरऑल जो मैथड्स हैं उनकी या उनकी फंक्शनैलिटी को टेस्ट कर रहे होते हैं। नाउ नेक्स्ट वन इज द रेंडम क्लास टेस्टिंग। नाउ रेंडम क्लास टेस्टिंग का क्या मतलब है कि अब हमने इसमें रेंडमली कुछ क्लासेस, मतलब हम टेस्ट केस ऐसे लिखेंगे कि अगर लेट से मेरी फाइव क्लासेस हैं तो उसमें से दो को लेट से रन करके दिखा दें, फिर थ्री को रन करके दिखा दें, फिर फोर को रन करके दिखा दें, हो सकता है किसी केस में हम फाइव को रन करके दिखा दें। सो बेसिकली हमने वो टेस्ट केसेस लिखे हैं जिसमें रेंडमली डिफरेंट क्लासेस एग्जीक्यूट होती हैं, ठीक है। सो फर्स्ट वन इज टू आइडेंटिफाई मेथड्स एप्लीकेबल टू अ क्लास, ठीक है, जिनको क्लास के अंदर किसी मेथड को टेस्ट करना होगा या एट्रीब्यूट्स को टेस्ट करना होगा। सो जो मेथड्स हैं पहले हम उनको आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि लेट्स से हमारे ये कैलकुलेशंस के मेथड हैं, कुछ परसेंटेज के मेथड्स हैं जिनको हमने टेस्ट करना है। नेक्स्ट वन इज डिफाइन कंस्ट्रेंट्स ऑन देयर यूज। फॉर एग्जांपल द क्लास मस्ट ऑलवेज बी इनिशियलाइज्ड फर्स्ट, ठीक है। अब इसके बाद दूसरा ये है कि हमें पता होना चाहिए कि इन जो क्लासेस हैं इनके कंस्ट्रेंट्स क्या हैं। फॉर एग्जांपल अगर किसी क्लास को पहले इनिशियलाइज करना है या उसके कंस्ट्रक्टर को पहले रन होना है, ठीक है, वो जरूरी है, पहले कंस्ट्रक्टर रन होना चाहिए। सो इस तरह की अगर कोई भी फंक्शनैलिटी है या इनिशियलाइजेशन का, अगर हमने कोई फंक्शन बनाया हुआ है, एक क्लास है उसके अंदर हम एक फंक्शन बनाया हुआ है इनिशियलाइजेशन का, ठीक है, तो हम चेक करेंगे कि वो जो इनिशियलाइजेशन का फंक्शन है वो चल रहा है या नहीं चल रहा। नेक्स्ट वन इज आइडेंटिफाई अ मिनिमम टेस्ट सीक्वेंस, ठीक है, एन ऑपरेशन सीक्वेंस That defines the minimum life history of the class. Means कि अगर let's say मेरे पास फाइव different classes हैं, ठीक है, मेरे code में फाइव different classes हैं और मैं कहती हूँ at the minimum two classes को run होना चाहिए, ठीक है, ये two जरूर run होनी चाहिए, बाकी किसी scenario में होंगे किसी में नहीं होंगे, ठीक है। सो सॉरी टू फंक्शंस को रन होना चाहिए। सो अब वो जो ऑपरेशन सीक्वेंस है मैं चेक करूँ क्या वाकई मिनिमम टू क्लासेस रन हो रही है या एक क्लास भी रन हो सकती है किसी सिनेरियो में, तो इस चीज को चेक करेंगे हम मिनिमम टेस्ट सीक्वेंस से, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर हम एटीएम की बात करते हैं, एटीएम मशीन की बात करते हैं, तो मिनिमम सीक्वेंस क्या हो सकता है कि दो एटलीस्ट सीक्वेंसेस हो सकते हैं ना। एक ये होगा जिसमें आपने अपना पिन एंटर करना है, एक वो फंक्शन चलेगा और दूसरा कोई भी एक फंक्शन और चलना चाहिए, या आप ट्रांजेक्शन करेंगे या आप बैलेंस इंक्वायरी करेंगे, ठीक है, यानी कोई एक काम है और ऑनलाइन ट्रांसफर हो सकता है, कोई भी एक फंक्शन और है जो चलना चाहिए। सो इस केस में एटीएम के केस में हम कह सकते हैं कि मिनिमम टू फंक्शंस को एग्जीक्यूट होना, ठीक है। सो मिनिमम लाइफ हिस्ट्री किसी भी क्लास की हमने डिफाइन करनी है ताकि हम उसको टेस्ट करें कि वाकई वो मिनिमम लाइफ हिस्ट्री एग्जीक्यूट हो रही है या नहीं हो रही। जनरेट अ वराइटी ऑफ रेंडम बट वैलिड टेस्ट सीक्वेंसेस। सो दिस एक्सरसाइज इज मोर कम्प्लेक्स क्लास इंस्टेंस लाइफ हिस्ट्रीज। जैसे हम एक एग्जाम्पल से देखते हैं, अगर एक ए टी एम मशीन है तो मिनिमम लाइफ हिस्ट्री तो ये हो गई कि मिनिमम एट द मिनिमम हमने टू मैथड्स को रन करना है। रेंडम टेस्ट सीक्वेंसेस का मतलब ये है कि लेट्स से एक यूजर आता है जो पहले पिन एंटर करता है, ठीक है, जब रिकॉग्नाइज हो जाती है तो वो एक दफा ट्रांजेक्शन करता है, फिर अपनी बैलेंस इंक्वायरी करता है, फिर अब एग्जिट कर जाता है, ठीक है। पॉसिबली दूसरी ऑप्शन ये भी हो सकती है कि एक यूजर आता है, पिन एंटर करता है और उसके बाद वो, लेट मी राइट इट सो दैट यू कैन गेट अ क्लियर व्यू। लेट से एक यूजर है, लेट मी एडजस्ट फॉन्ट, अच्छा, अगर हम कहते हैं एक यूजर आता है और वो पिन एंटर करता है, पिन एंटर करने के बाद जब वो उसका पता चल जाएगा कि अगेन रजिस्ट्रेशन हो जाएगी और यू कैन से कि वैलिडेशन हो जाएगी पिन की, तो उसके बाद उसने पहले बैलेंस इंक्वायरी करनी है,
जब उसने बैलेंस इंक्वायरी कर ली तो उसके बाद उसने अपना जो ऑनलाइन फंड ट्रांसफर होता है बेसिकली उसने फंड ट्रांसफर करना है। फिर आप उससे पूछते हैं रिसीट चाहिए, वो कहते हैं यस रिक्वायर है, ठीक है, यानी कि रिसीट भी आप जनरेट करेंगे। एक ये भी एक रैंडम सीक्वेंस हो सकता है, ठीक है, लेट्स से कोई दूसरा यूजर आता है, वो पिन एंटर करने के बाद बैलेंस इंक्वायरी नहीं करता बल्कि वो पिन एंटर करने के बाद एक ट्रांजेक्शन करता है, लेट्स से उसने 5,000 रुपीज विदड्रॉ करानी है, ठीक है, तो वो ट्रांजेक्शन करता है और ट्रांजेक्शन करने के बाद उसने बैलेंस इंक्वायरी की और दैट्स इट, ठीक है, रिसीट ले ली, काम खत्म हो गया, ठीक है। सो इस तरह के जितने रैंडम सीक्वेंसेस है वो हम एग्जीक्यूट करा के देखते हैं बाय गिविंग रैंडम इनपुट सो दैट हम चेक कर लें कि हमारा सिस्टम नॉर्मल ऑपरेशन कर रहा है या नहीं कर रहा। अब एक एग्जांपल देख लेते हैं। एन अकाउंट क्लास इन अ बैंकिंग एप्लीकेशन हैज ओपन सेटअप डिपॉजिट विदड्रॉ बैलेंस, बैलेंस मींस बैलेंस इंक्वायरी हियर समराइज इन क्लोज मेथड्स, ठीक है, ये मेथड्स हैं डिफरेंट जो हमने उसके डिफाइन किए। द अकाउंट मस्ट बी ओपन फर्स्ट Enclosed on completion, ठीक है, पहले अकाउंट को ओपन होना चाहिए, यानी कि पहले हमने उसकी पिन एंटर करनी है और जब पिन की वैलिडेशन हो जाएगी तो हम कहेंगे अकाउंट हैज बीन ओपन्ड, ठीक है, और उसके बाद फिर कंप्लीशन के बाद अकाउंट क्लोज हो जाना चाहिए, डेटाबेस से एंट्री हमारी वो जो ट्रांजेक्शन की ओपन हुआ था उसको क्लोज हो जाना चाहिए। तो ये दो सीक्वेंसेस ऐसे हैं जो कि मिनिमम है, एट मिनिमम है कि ओपनिंग एंड क्लोजिंग ये दोनों लाजमी होनी चाहिए, किसी ने और कुछ काम करना है या नहीं करना, ये दो चीजें होनी चाहिए। सो ओपन सेटअप डिपॉजिट विदड्रॉ क्लोज, ये एक रैंडम सीक्वेंस लिखा हुआ है, आप कुछ भी लिख सकते हैं जस्ट टू डिमॉन्स्ट्रेट द फैक्ट कि हमने रैंडम क्लासेस में, रैंडम क्लास टेस्टिंग में डिफरेंट रैंडम इनपुट्स देके अपने सिस्टम को टेस्ट करना होता है फॉर पर्टिकुलर क्लासेस। ओपन सेटअप डिपॉजिट, अब डिपॉजिट के अंदर डिपॉजिट भी आ सकता है, विदड्रॉ भी आ सकता है, बैलेंस इंक्वायरी भी आ सकता है, समरी आप फाइंड आउट करना चाहते हैं वो भी आ सकता है, फिर आप विदड्रॉ करें, क्लोज करें। सो यू हैव टू जनरेट रैंडम टेस्ट सीक्वेंसेस यूजिंग दिस टेम्पलेट, ठीक है। सो दिस इज अबाउट रैंडम क्लास टेस्टिंग। नेक्स्ट वन इज इंटीग्रेशन टेस्टिंग। नाउ व्हाट इज इंटीग्रेशन टेस्टिंग हियर, जो इंटीग्रेशन टेस्टिंग होती है ये तो हमें पता है, इंटीग्रेशन का मतलब ये है कि हमने अपने कोड को डिफरेंट चंक्स में रखा हुआ था एंड एट द एंड हमने उन सब चंक्स को कंबाइन कर दिया, दैट इज बेसिकली इंटीग्रेशन। Now, what is integration testing? जो हमारी integration testing होती है उसकी 3 different types होती है। First one is, let's read it. Integration applied 3 different incremental strategies. 3 different strategies हैं जिसके थ्रू आप incremental testing कर सकते हैं। First one is thread-based testing. Second one is use-based testing and the third one is क्लस्टर टेस्टिंग, ठीक है। अब थ्रेड बेस्ड टेस्टिंग क्या होती है, थ्रेड बेस्ड टेस्टिंग का मतलब है हम फंक्शनैलिटी या इनपुट या इवेंट, फंक्शनैलिटी नहीं, हम इनपुट या इवेंट की बात कर रहे हैं, ठीक है। एक इवेंट जब हमारा कंप्लीट हो जाएगा या एक सीरीज ऑफ इनपुट जो हम प्रोवाइड करें, अगर एक इवेंट कंप्लीट हो जाएगा तो वो हमारा एक थ्रेड बन जाएगा, ठीक है। तो उसको जो टेस्ट करेंगे दैट इज बेसिकली थ्रेड बेस्ड टेस्टिंग। तो उसमें मल्टीपल फंक्शन भी इन्वॉल्व हो सकते हैं, मल्टीपल कोड चंक्स भी इन्वॉल्व हो सकते हैं जिसमें हमारा ओवरऑल एक सिनेरियो या एक जो इवेंट है वो कवर होना चाहिए, दिस इज थ्रेड बेस्ड टेस्टिंग। एक थ्रेड के लिए हमने एक या दो टेस्ट केसेस लिखे। So, integrates classes required by one use case, ठीक है। अब एक यूज केस से रिलेटेड जितनी क्लासेस हैं अगर हम उनको टेस्ट करते हैं, सो दिस इज यूज बेस्ड टेस्टिंग, ठीक है, कि जिसमें हमने जितनी क्लासेस एक यूज केस के साथ इन्वॉल्व हैं उन सबको हम इकट्ठा टेस्ट कर रहे होते हैं, दिस इज यूज बेस्ड टेस्टिंग। नेक्स्ट वन इज क्लस्टर टेस्टिंग। क्लस्टर टेस्टिंग का मतलब ये है कि एक जो कोलैबोरेशन है हमारे कस्टमर के साथ किसी भी क्लासेस की, उसको हम क्लस्टर टेस्टिंग में, फॉर एग्जांपल एटीएम, लेट्स से हमारा जो यूजर है एटीएम यूज कर रहा है, तो एटीएम यूज करने के लिए अगेन जैसे हमने भी बात की थी, बैलेंस इंक्वायरी भी कर सकता है, वो ट्रांजेक्शन भी कर सकता है, वो ट्रांसफर भी कर सकता है मनी को, या कोई और ऑपरेशन भी परफॉर्म कर सकता है। सो
लेट्स से उसने एक दफा ट्रांजेक्शन की, फिर दोबारा ट्रांजेक्शन की, फिर बैलेंस इंक्वायरी की, ठीक है। सो जितनी भी क्लासेस उसमें, जितनी भी इसमें मेथड्स इन्वॉल्व होंगे या क्लासेस इन्वॉल्व होंगी, उन सबको हम अगर टेस्ट करेंगे तो दैट इज क्लस्टर टेस्टिंग, ठीक है। कि उन सब के लिए अगर एक टेस्ट केस लिखेंगे, दिस इज क्लस्टर टेस्टिंग। सो थ्रेड बेस्ड का मतलब है कि इवेंट्स की बेस पे टेस्ट करना, एक इवेंट के लिए एक टेस्ट केस लिखना। यूज बेस्ड टेस्टिंग का मतलब है यूज केसेस के लिए टेस्टिंग करना। एंड क्लस्टर टेस्टिंग बेसिकली मीन्स वी हैव टू टेस्ट एवरी क्लस्टर, मीन्स वन कोलैबोरेशन, वी हैव टू टेस्ट एवरी कोलैबोरेशन। सो व्हाट इंटीग्रेशन स्ट्रेटजीज विल यू यूज, अब आप ये आपके सिनेरियो पे डिपेंड करता है कि आप यूज केस टेस्टिंग यूज कर सकते हैं, यूज बेस्ड टेस्टिंग कर सकते हैं, या क्लस्टर या थ्रेड बेस्ड टेस्टिंग करेंगे। नेक्स्ट वन इज मल्टीपल क्लास रेंडम टेस्टिंग, ठीक है। अब मल्टीपल क्लास रेंडम टेस्टिंग में क्या चीज इन्वॉल्व है, फॉर ईच क्लाइंट क्लास यूज द लिस्ट ऑफ क्लास मेथड्स टू जनरेट अ सीरीज ऑफ रेंडम टेस्ट सीक्वेंसेस, ठीक है। अब मल्टीपल क्लास रेंडम टेस्टिंग का मतलब है कि हमने रेंडमली डिफरेंट क्लासेस को चूज करने, पिक करने और उसको हमने टेस्ट करना, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं कहती हूँ फाइव क्लासेस है, मैंने वन और थ्री का कोई इवेंट बन रहा है तो उसको टेस्ट किया, टू और फोर का इवेंट बन रहा है कोई तो उसको टेस्ट किया, ठीक है। सो हर क्लाइंट क्लास को भी हम टेस्ट करेंगे और सर्वर क्लास को भी, यानी सर्वर के ऑब्जेक्ट को भी हम टेस्ट करेंगे। सो बेसिकली स्ट्रैटेजी ये होगी कि पहले हम क्लाइंट क्लास को टेस्ट करें और उसके रिजल्ट में कोई मैसेज जनरेट होना चाहिए। सो वेन एवर दैट मैसेज विल बी जनरेटेड, दैट मैसेज विल इनवोक आवर सर्वर ऑब्जेक्ट एंड सर्वर ऑब्जेक्ट विल ऑटोमेटिकली बी टेस्टेड, ठीक है। सो इन दैट वे वी कैन टेस्ट बोथ क्लाइंट क्लास एंड द सर्वर ऑब्जेक्ट। फॉर ईच क्लाइंट क्लास हमने एक लिस्ट बनानी है मैथड्स की, ताकि हम रेंडम टेस्ट सीक्वेंसेस को जनरेट कर सकें। मैथड्स विल सेंड मैसेजेस टू द अदर सर्वर क्लासेस एंड इन दैट वे वी विल बी गोइंग टू टेस्ट बोथ क्लाइंट क्लासेस एंड द सर्वर क्लासेस। फॉर ईच मैसेज दैट इज जनरेटेड डिटर्मिन द कोलैबोरेटिंग क्लास एंड द कॉरेस्पॉन्डिंग मैथड इन द सर्वर ऑब्जेक्ट, ठीक है। अगेन हमने ये बताना है कि क्लास कौन सी है और उसको सर्वर के साथ, बेसिकली क्लाइंट क्लास कौन सी है और सर्वर ऑब्जेक्ट की कौन सी क्लास के साथ उसका कोलैबोरेशन है। फॉर ईच मैथड इन द सर्वर ऑब्जेक्ट दैट हैज बीन इन्वोक्ड बाय मैसेजेस सेंट फ्रॉम द क्लाइंट ऑब्जेक्ट डिटर्मिन द मैसेजेस दैट इट ट्रांसमिट्स। अगेन जैसे भी हमने बात की, क्लाइंट ट्रांसमिशन हो गई, अब आप चेक करो कि सर्वर ऑब्जेक्ट में से जिस ऑब्जेक्ट को इन्वोक होना था और मैसेज जनरेट करना था, इज इट जनरेटिंग मैसेजेस और नॉट, ठीक है। इट मीन्स कि हम साथ में क्लाइंट ऑब्जेक्ट के सर्वर ऑब्जेक्ट को भी टेस्ट कर लेंगे। फॉर ईच ऑफ द मैसेजेस डिटरमिन द नेक्स्ट लेवल ऑफ मेथड्स दैट आर इन्वोक्ड एंड इनकॉर्पोरेट दीज इनटू द टेस्ट सीक्वेंस। सो नेक्स्ट वन इज द वैलिडेशन टेस्टिंग। अब वैलिडेशन टेस्टिंग में हमें पता है कि वैलिडेशन का वर्ड जब आता है तो इसका मतलब ये होता है कि हम अपने कस्टमर्स से इनपुट ले रहे हैं, ठीक है। मीन्स वी आर जस्ट टेकिंग कस्टमर्स इनपुट अबाउट आवर सॉफ्टवेयर विच इज अबाउट टू बी लॉन्च्ड, ठीक है। आर वी बिल्डिंग द राइट प्रोडक्ट, दैट इज अबाउट वैलिडेशन। अब हमने एक प्रोडक्ट बना लिया, बिफोर रिलीज हम कस्टमर को वो प्रोडक्ट दिखाएंगे और टेस्टिंग कस्टमर बेसिकली करेगा ताकि हमें पता चले कि वो प्रोडक्ट अप टू द मार्क है या नहीं है। Validation succeeds when software functions in a manner that can be reasonably expected by the customer. ठीक है? अब हमारा focus किस चीज पे होगा? User visible actions पे और user recognizable outputs पे। यानी कि अगर user use कर रहा होगा हमारे पास, अभी हमने आगे जाके देखते हैं, अभी इसको पढ़ लेते हैं पहले। जो acceptance testing है through alpha and beta. So basically alpha testing में हम क्या करते हैं? Customer को अपनी site पे बुलाते हैं एंड वी आस्क द कस्टमर टू यूज आर सिस्टम, ठीक है। जब कस्टमर उस सिस्टम को यूज करेगा तो आपको कस्टमर को देख के आइडिया हो जाएगा कि इज ही कम्फर्टेबल विद द सिस्टम और नॉट, ठीक है। जब आपको आइडिया होगा कि नहीं, ये सिस्टम के साथ इतना कम्फर्टेबल नहीं है, इसकी अंडरस्टैंडिंग इतनी अच्छी डिवेलप नहीं हो रही, सो यू कैन चेंज दैट अकॉर्डिंग टू द यूजबिलिटी फिनोमेना, ठीक है। हम उसके हिसाब से चेंज कर सकते हैं कि नहीं, ये यूजर फ्रेंडली नहीं है, वी हैव टू चेंज इट। तो वो आपकी यूजर विजिबल एक्शन में आ जाएगा। दूसरा, यूजर रिकॉग्नाइजेबल आउटपुट्स, यानी यूजर जब यूज करेगा तो हम देखेंगे, अच्छा यूजर ने ये इसके अगेंस्ट ये आउटपुट जनरेट हुई, नो दिस इज नॉट करेक्ट, ठीक है, उसको हम चेंज कर लेंगे। तो दोनों चीजों की बेस पे हमने डिसीजन लेना होता है, उसके एक्शंस को देख के और साथ में अगर वो कोई कम्युनिकेट कर रहा है प्रॉब्लम तो उसको देख के।
डिटेल्स ऑफ क्लास कनेक्शंस डिसअपीयर एट दिस लेवल. ठीक है, अब हमारा कंसर्न इस चीज से नहीं है कि कौन सी क्लासेस रन करनी है, कौन सी क्लासेस एक दूसरे पे डिपेंड कर रही है. वी आर नॉट वर्किंग अपॉन ऑन दैट लेवल. हम इस वक्त ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग की तरफ जा रहे हैं, यानी इनपुट दे रहे हैं और उसके अगेंस्ट हम आउटपुट की बात करें. अप्लाई यूज केस सिनेरियोस फ्रॉम द सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन प्लस ब्लैक बॉक्स टेस्टिंग हमने अप्लाई करनी है टू क्रिएट अ डेफिशिएंसी लिस्ट. ठीक है, हमें पता चल जाएगा कि हमारे सॉफ्टवेयर में कौन कौन सी डेफिशिएंसी है विच वी हैव टू रिजॉल्व. एक्सेप्टेंस टेस्ट थ्रू अल्फा, जिसको हम डेवलपर साइट पे करते हैं, एंड बीटा, जिसको हम कस्टमर साइट पे करते हैं, टेस्टिंग विद एक्चुअल कस्टमर्स. सो लास्ट वन ऑफ द टॉपिक टुडे इज सिस्टम टेस्टिंग. ठीक है, लास्ट टॉपिक जो आज का हमारा टेस्टिंग के लेक्चर में है, दैट इज अबाउट सिस्टम टेस्टिंग. Software may be part of a larger system. ठीक है, so this often leads to finger pointing by other system development. Problem क्या होती है कि हमारा software हमें पता है team पर depend करता है, developer, designer and all. So जब भी कोई problem होती है तो we just start pointing different people के tester ये कहेगा कि नहीं developer की गलती है, developer कहेगा कि नहीं design engineer की गलती है. So instead of pointing fingers at people, बेहतर ये है कि हम पहले से टेस्ट कर लें कि अगर फेलियर का सिनेरियो आ रहा है तो सिस्टम कैसे रिस्पॉन्ड करेगा. ठीक है, दिस इज अबाउट सिस्टम टेस्टिंग, कि मुझे ये चेक करना है कि अच्छा ठीक है, अगर सिस्टम फेल हो जाता है तो फेल करके देखो क्या होना चाहिए. ठीक है, दैट इज अबाउट सिस्टम टेस्टिंग. जो हम इन टाइप्स की बात कर रहे हैं, सिस्टम टेस्टिंग में हर टाइप फेलियर पे नहीं होती, लेकिन कुछ टाइप्स हम ऐसे देख रहे हैं. फॉर एग्जाम्पल रिकवरी टेस्टिंग. अब अगर हमने कोई सॉफ्टवेयर लॉन्च किया है तो आप देखेंगे कुछ समटाइम ऐसा होता है हम कोई गेम खेल रहे हों या कोई एंड्रॉइड ऐप इंस्टॉल करें. प्रॉब्लम क्या होती है, जब हम उसको 10 दफा 15 दफा जल्दी जल्दी क्लिक करते हैं, वो सिस्टम हैंग हो जाता है, नॉट रिस्पॉन्डिंग. आपको बंद करना पड़ता है, आपको एप्लीकेशन को किल करना पड़ता है, लेकिन एप्लीकेशन रिस्पॉन्ड नहीं करती. सो दैट इज अबाउट द फैक्ट कि आपका जो सिस्टम है उसने रिकवरी टेस्टिंग अप्लाई नहीं की. ऑन द अदर हैंड, अगर हम IDM से कुछ डाउनलोड करें तो जितना डाउनलोड, लेट्स से मैं डाउनलोड करी थी कोई फाइल और मेरा 50% जो फाइल थी वो डाउनलोड हुई हुई थी, जब नेट चला जाएगा, इंटरनेट कनेक्शन मेरा ड्रॉप हो जाएगा, तो वो जो 50% डाउनलोडेड पार्ट था वो डाउनलोडेड ही रहेगा. ठीक है, सेव रहेगा. सो बेसिकली उन्होंने रिकवरी टेस्टिंग अप्लाई की हुई है, यू कैन रिकवर द डेटा. लेकिन ऑन द अदर हैंड बहुत सारे डाउनलोडर्स ऐसे होते हैं जिसमें हम अगर लेट्स से 99% भी या 98% भी डाउनलोड कर चुके हो, नेट चला जाता है तो वो सारा का सारा हमारा सेव नहीं रहता, सारा की सारी चीजें हमें दोबारा डाउनलोड करनी पड़ती हैं. सो रिकवरी टेस्टिंग का मतलब है कि अगर लेट्स से कोई इंटरनेट कनेक्शन है या पावर केबल लगी हुई है और उसमें कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो क्या हमारा सिस्टम रिकवर कर सकेगा फ्रॉम फॉल्ट. दिस इज रिकवरी टेस्टिंग. टेस्टिंग दिस थिंग इज रिकवरी टेस्टिंग. सिक्योरिटी टेस्टिंग. सिक्योरिटी टेस्टिंग इज टू वेरीफाई दैट प्रोटेक्शन मैकेनिज्म्स बिल्ट इनटू द सिस्टम विल प्रोटेक्ट फ्रॉम अनऑथराइज्ड एक्सेस. ठीक है, ये हैकर्स वगैरह से और डिसग्रंटल्ड एम्प्लॉइज से, फ्रॉडस्टर्स, इनसे हमारा सिस्टम रहना चाहिए, सेफ रहना चाहिए. दैट इज अबाउट सिक्योरिटी टेस्टिंग. स्ट्रेस टेस्टिंग का मतलब ये है कि हम एबनॉर्मल लोड डालते हैं. लेट्स से मैं कहती हूँ मेरा सॉफ्टवेयर 10,000 यूजर्स को एट अ टाइम डील कर सकता है, तो लेट्स से मैं 10,000 से ज्यादा यूजर्स बढ़ा देती हूँ. नाउ व्हाट विल हैपन, दिस इज अबाउट स्ट्रेस टेस्टिंग. परफॉर्मेंस टेस्टिंग इज टू इन्वेस्टिगेट द रन टाइम परफॉर्मेंस विद इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ एन इंटीग्रेटेड सिस्टम. के मैं एक बटन